परिवार के साथ ज्यादा समय बिताना है। अति आवश्यक होने की स्थिति में आप अपने घर से बाहर निकलोगे। आप अपने हाथों को साबुन से बार धोगे या सैनिटाइजर करोगे। आप जिला एवं पुलिस प्रशासन का सहयोग करें, हमें आपकी अपेक्षा है। लॉकडाउन के नियमों की पालना करें। गेट आवला गेट आवला क्या होतं